शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर सल्लम की ज़ात अक़दस पे करोड़ों दुरूद सलाम। कराची के भाइयों बहनों और कराची के रहने वालों सबको मेरा सलाम। मैं भी रोड पर चलता हूँ, मुझे इतना दुख होता है डंपर माफ़ी और ये बड़े बड़े ट्रालर जो रोड पर देना फिर रहे हैं, इनको देख के अब मुझे खौफ आने लगा है। आप यकीन करें, जैसे भी डंपर या कोई ट्राला गुजरता है, मैं साइड में गाड़ी खड़ा हो जाता हूँ। जब तक वो गुजर नहीं जाता मैं गाड़ी निकालता नहीं हूँ भाई। इतना खौफ यानी आ चुका है हमारे दिलों के अंदर, क्योंकि इसका कोई सदेबाब करने वाला यानी कि कोई स्पीड लिमिट में पाबंदी लगाने वाला या डंपर माफिया को पाबंदी लगाने वाला कोई महकमा इधर कोई पाकिस्तान या कराची में कोई नहीं है। आप अगर किसके पास जाएंगे, आप किसी के पास जाते हैं, कोई सुनवाई नहीं होती। तो ये डंपर माफिया के ख़िलाफ़ मैं बात करना चाहता हूँ। और ये बड़े बड़े ट्रालर, इनको खुदारा ये भी बच्चों वाले हैं, ये भी औलाद वाले हैं, इनको चाहिए कि ख़ुद भी इसको कंट्रोल करें और लिमिट को ऐसे चलें जैसे कि जहाँ की जो लिमिट है, जिस स्पीड लिमिट जो गवर्नमेंट ने बताई उस पर अमल पैदा करें और उसी लिमिट से चलें। तो लिहाजा भाई ये समझ लें कि हम अपनी मदद आपके तहत जीते हैं इस मुल्क के अंदर। यहाँ महकमे तो हैं लेकिन कोई भी महकमा अपना काम नहीं करता, समझे सर। सब अपने अपने ड्यूटियों पर लगे हुए हैं, जाते हैं, टाइम गुजारते हैं, घरों पर आ जाते हैं। मेरे इल्तिमास है आवाम से कि वो खुद भी ख्याल करें अपना भी, और ये जितने भी बड़े हैवी व्हीकल वाले लोग हैं, ड्राइवर, ये भी हमारी तरह हमारे भाई हैं। इनको चाहिए ये भी एहतियात करें और बड़े एहतियात से गाड़ियाँ चलाएँ, और ख़ासकर गली मोहल्लों में। प्लीज़ भाई, हम जब आपस में मिलकर इस बात को बैठेंगे और समझेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये चीज़ ख़त्म हो जाएगी। और हमें अवेयरनेस होना चाहिए। हर पूरी दुनिया में स्पीड लिमिट है कि किस जगह पे कितनी तेज़ गाड़ी चला रहे हो, किस जगह पे किस तेज़ ड्राइविंग करनी है। तो लिहाजा भाई, और ड्राइवर भी जितने भी मैं समझता हूँ 80% ड्राइवर जो है ना वो बगैर लाइसेंस याफ्ता हैं। वो समझ लें गाड़ी ली और जब चलानी आई वो निकल गए, उन्हें कोई जवाबित नहीं पता होता है, उन्हें कोई उसूल पता नहीं होते। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि अगर हमारे जो पायलट जो जहाज़ उड़ाते हैं, अगर इनको आप मौका दें ना, कसम खाए कह रहा हूँ, जहाज़ों को ना इन सड़कों पर दौड़ाना शुरू कर दो और अपने घरों पर जहाज़ों से बैठें और जहाज़ में बैठें और अपने घर पर ही जहाज़ से उतरें। इनका बस नहीं चलता। क्यों? यहाँ कोई पूछने वाला नहीं है, यहाँ कोई समझने वाला नहीं है और न समझाने वाला है। कोई भी समझाने और समझने वाला नहीं है। तो लिहाजा हमें अपनी हिफाजत खुद करनी है। हम जब ट्रक को देखें या डंपर को देखें, हम गाड़ी को साइड में लगा दें और सुकून से खड़ा हो जब तक वो चला नहीं जाता। तो लिहाजा एहतियात लाजिम है। ये मेरा पैगाम आप सुन रहे हैं तो इसको अप्रिशिएट करें भाई, और इस बात को मानें कि हमने खुद भी एहतियात करनी है। क्योंकि उसकी मिसाल ये है कि हम अपने घरों को तो साफ सुथरा रखते हैं, लेकिन हमारे घर के बाहर कचरा पड़ा होता है। ये कितना बड़ा फुकदान है, कितना बड़ा फुकदान है। यानी घर तो साफ है लेकिन जहाँ आप 24 घंटे आ रहे जा रहे हैं वो जगहें गंदी हैं। तो इससे हमारे ज़िंदगी का, हमारे मुल्क का पता चलता है। तो लिहाजा हमने इस पर अमल करना है और जहाँ तक हो सके माशरा हमसे है। हम माशरे को बनाएंगे तो माशरा बनेगा। वस्सलाम, आपका दोस्त, आपका मुखलिस सईद।